press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. Hi Harsh, welcome to IWM Buzz. How are you? Very well. What's happening? First of all, congratulations on your show being like so successful on the Indian television. We are loving it, audience is loving it. So what do you have to say about it? Grateful is the only word. We have been putting a lot of hard work and a lot of love in it. So we are thankful and grateful that people have accepted us so well and people are loving the show. Okay, so anything about Nazar's journey that you want to share with your audience, anything that you've not done so far? Nazar has been very good to me. we have been doing all new things which have been never experimented on TV before. Yes. The whole concept of getting a dye-in and, the whole concept of the long chotis, yellow eyes. Yes. Everything is very new, so... I'm thankful to the makers, the creative minds behind the show who has, who with their efforts have achieved so well and so good things till now. And hopefully we should be able to entertain our audience always. So we have a lot of fans here already. They were waiting, I guess, for you. Hello. So there are a lot of questions. I'll ask you one by one. Yeah. So Smriti Renuka is saying you hi and she's asking how have you been? Hi Smriti, मैं बहुत अच्छा हूँ और बस आप देख रहे हो मैं कितना अच्छा हूँ. Okay, there's a fan page who say there's a girl who's sending you love from Malaysia. Lots of love from Malaysia. Okay, they are saying that how Manisha Rajput. Okay, she's also sending you love. Hi Manisha. Faria Jadav is asking who's your favorite co-star? Favorite co-star? Oh, that's a tough question. बहुत ही खतरनाक सवाल है. Well, I shoot a lot with my family. So my favorite co-stars has to be Ritu Chaudhary Seth, Ashita Dhawan. Hum family scenes काफी करते हैं. Monalisa is such a sweetheart. Niyati, how can I forget Niyati? We are बहुत झूठे पड़ेंगे अगर Niyati का नाम नहीं लूँगा तो. So yeah, this is one big happy family, and everyone on this set is so nice and positive कि हमें ऐसा लगता है कि हम काम कर रहे हैं. It's more of fun than work. Nice. Okay, Suzanne D'Souza is asking, are you in still touch with your Hitler Didi cast? Yes, I'm very much in touch with Rati Pandey, जो हमारी Hitler Didi थी, और हम हमारी एक सालाना formality है कि गणपति पे मुझे उनके घर पे जाना ही पड़ता है. So हाँ, हम we are in touch and we keep bumping into each other, and yes, text exchange होते ही रहते हैं हमारे. Okay, are you coming to Ankleshwar next year? A fan is asking. Hopefully, agar mujhe Ankleshwar, by the way, I'm born in Ankleshwar. Oh. So, hopefully, agar jaise is saal unhone mujhe Navratri event ke liye bulaya tha, to agar wo log mujhe wapas bulayenge, to definitely, or any which way, mera ghar hai, hometown hai, mere mama rehte hain Ankleshwar mein. To, main to definitely aaunga Ankleshwar. Nice. Okay, Pyansh Love Nazar, a fan page is asking, funny moment or Nazar said that you want to share with us? Funny moment? There are a lot of funny moments actually. हम लोग, मैंने जैसे पहले ही बोला कि हम लोग काम कम करते हैं, मस्ती ज़्यादा करते हैं. So but during the stunts ना, stunts जो हम action shoot करते हैं, तब काफी funny moments होते हैं, क्योंकि action के time पे थोड़ा बहुत कहीं पे miscoordination या कहीं पे एक छोटी चीज हो जाती है जिससे ना स्टंट फनी लगता है. सो जैसे कि अभी सुमित कॉल सर है, उन्होंने एक बहुत ही फनी वीडियो शेयर किया था जहाँ पे मैं उनको उठा रहा हूँ. सो जब हम चीट करते हैं तो इट लुक्स वेरी फनी, क्योंकि वो बैठे रहते हैं, मैं भी बैठा रहता हूँ, और फिर हम उन्हें ऐसे उठाते हैं, और जब जैसे ही कट होता है हमारी हंसी छूट जाती है, क्योंकि इट्स क्वाइट अ फनी, यू सी इट, इट्स वेरी फनी. बट एक्चुअली टीवी में ऐसा लगता है कि इतने बड़े आदमी को उठा लिया है. Very true. Okay, yeah. Asya is saying that she is missing your long hair. Hi Asya, I miss my long hair too. I do miss my long hair. Okay, so Apnali Shetty has a message for you. Hi Harsh, so nice to see you. All the best for your Nazar, for the show Nazar, future projects, and hope you will reach as high as SRK, as he's your inspiration. Thank you.
थैंक यू सो मच व्हाट वाज द गर्ल्स नेम स्वप्नाली शेट्टी थैंक यू सो मच होपफुली आपके मुंह में घी शक्कर और क्या ओके नेहा इज आस्किंग सर व्हेन विल प्रियांश लव स्टोरी प्रॉपर्ली स्टार्ट इट्स ऑलरेडी स्टार्टेड इफ अगर आप देख रहे हैं शो तो पिया और अंश में टकरार होती रहती है टकरार एक्चुअली एक प्यार का जरिया है आई फील और हाँ बस ये जो स्पार्क है स्पार्क शुड बी अलाइव और लव स्टोरी का वन ही है वैसे ओके रिमजिम इज आस्किंग अ फेवरेट बॉलीवुड एक्ट्रेस My favorite Bollywood act, actually now with the actresses now and even with the actors, it keeps on changing. Like जो भी अच्छा काम करता है वो मेरे favorite हो जाते हैं because it's more of you know मेरा वो phase चला गया है जब I used to like you know feel कि अरे ये क्या दिखती है अरे wow it's more about work now जो भी अच्छा काम करता है उसे उन्हें मैं पसंद करता हूँ तो फिलहाल रीसेंट फेवरेट एक्ट्रेस इज मुझे तबू जी बड़ी पसंद आई थी अंधाधुन में यू नो शी इज अ माइंड ब्लोइंग एक्ट्रेस मतलब बचपन से देखते आ रहा हूँ तबू जी को सो तबू मैम हैज डन अ वंडरफुल जॉब इन अंधाधुन ओके असुपति हैज अ मैसेज फॉर यू ही इज आस्किंग व्हाट मेक्स यू चूज एक्टिंग एंड व्हाट वुड बी योर बिगेस्ट गोल इन लाइफ My biggest goal in life, I feel that whatever I'm pursuing right now, it's something which I've always dreamt of. Mm-hmm. It's something which I always wanted to do. बचपन से ही actually मैं सच बताना चाहूँगा तो ये मेरी mom का dream है. Oh. It is my mother's dream which I'm fulfilling. मेरी mom हमेशा चाहती थी कि उनका बेटा एक actor बने. So yes, this is my mom's dream which I am fulfilling and it's my dream now as well. Okay, and what makes you choose acting? मुझे और कुछ नहीं आता सर ना ही मैं बड़ा ही एवरेज स्टूडेंट रहा हूँ पढ़ाई में मैं ज्यादा पढ़ाई लिखाई मुझे पसंद नहीं थी मैं बचपन से ही कल्चरल इवेंट्स में बहुत ही ज्यादा एक्टिव था मैं स्कूल में डांस ड्रामा वगैरह करता था मैंने मुंबई यूनिवर्सिटी को मैं मिठीबाई कॉलेज को मैंने रिप्रेजेंट किया है एट कल्चरल यूथ फेस्टिवल्स जो होते हैं मुंबई यूनिवर्सिटी को मैंने जोनल लेवल पे रिप्रेजेंट किया है फॉर फोक डांसिंग एंड ड्रामा सो या दिस इज बचपन से ही मैं कल्चरल स्टूडेंट रहा हूँ आई एम मोर टुवर्ड्स दी आर्ट्स साइड तो बस इसीलिए और कुछ मुझे आता है नहीं ना ही मैं कुछ और कर पाऊंगा इफ आई ट्राई फैब एंड एज एन एक्टर सो व्हाट डू यू मीन वेल आई हैव बीन वर्किंग हार्ड इट्स बीन इयर्स ऑफ हार्ड वर्क व्हिच हैज बीन पुट टुगेदर टू If I'm getting these results these days, तो वो सालों की मेहनत है I feel ऐसा नहीं है कि ये एक जगह पे मैं गया और या फिर एक ऑडिशन मैंने दिया जिसकी वजह से मैं अच्छा कर रहा हूँ ऐसे Okay, Mitali Mehta has a message. She says, I only want to say that I always pray to Lord Krishna that you always be successful in your life. God bless you always. Thank you so much. Jai Kanhaiya Lal ki. Okay, आफरीन खान has a message. Hello Harsh, यार आप बहुत स्वीट हो आप मुझे बहुत पसंद हो प्रियांश की शादी कब होगी कब थोड़ा बहुत रोमांस होगा प्लीज बताइए देखिए आप रोमांस तो देख ही रहे हैं वैसे शादी कब होगी ये तो मुझे खुद को नहीं पता क्योंकि फिलहाल तो मैं शादी शुदा हूँ मैं रूबी से मैरिड हूँ तो शादी एग्जैक्टली कब होगी ये तो मैं नहीं बता सकता बट यस आप ये लव स्टोरी ये प्यार ये टकरार ये इनकार ये इजहार आप देखते रहे ओके यस्मीन उर्मी हैज अ मैसेज शी सेज आई एम फ्रॉम बांग्लादेश एंड लॉट्स ऑफ लव टू यू कीप स्माइलिंग ऑलवेज यू आर अ ग्रेट स्टार बोथ एज अ सिंगर एज एन एक्टर आई डोंट नो इफ यू रियली सीइंग दिस और नॉट बट रियली अ बिग फैन ऑफ योर्स Lots of love to Bangladesh. मुझे acting वाला तो ठीक लगा पर वो singer वाला part समझते हैं। I am not that great. Neither I do riyaz or something for singing. It's just that कि कभी-कभी मैं थोड़ा बहुत गा लेता हूँ। So, but thank you so much. I feel very good that कोई मुझे as a singer also appreciate कर रहा है। And lots of love to Bangladesh. Okay, Harpreet is asking that who's your inspiration in life? My inspiration are my parents because उनकी वजह से अगर आज मैं जो भी कुछ हूँ वो उनकी वजह से ही हूँ the way they have supported me the way they have given that trust in me जो faith है उनका
वो इतना स्ट्रांग है कि उनकी वजह से ही अगर मैं आज जो भी पोजीशन में पहुंचा हूँ उनकी वजह से पहुंचा हूँ, अगर वो नहीं होते तो शायद मैं जो मैं कर रहा हूँ आज वो शायद नहीं कर पाता. सो माय इंस्पिरेशन वुड ऑलवेज बी माय पेरेंट्स हु हैव सपोर्टेड मी एंड हु हैज ऑलवेज बीन बाय माय साइड. ओके, अ फैन पेज इज आस्किंग दैट योर मोस्ट फेवरेट कैरेक्टर ऑफ योर्स इन नजर अदर देन योर रोल, हु इज योर फेवरेट? ओह वाओ, मेरा सबसे फेवरेट कैरेक्टर मोनालिसा है, एज इन मोहाना है, जो मुझे बड़ा ही इंटरेस्टिंग लगता है बिकॉज़ मोहाना के पास बहुत सारे शेड्स है खेलने के लिए. वो एक माँ भी है, एक डायन भी है, एक घर में भी रहती है, एक घर के लोगों को मैनिपुलेट भी करती है. सो आई फील समवेयर मुझे नेगेटिव कैरेक्टर्स जो है जो यू नो जो स्टोरी में ट्विस्ट और टर्न्स लाते हैं वो बड़े पसंद आते हैं कहीं ना कहीं. सो यस, मोहाना मेरा फेवरेट कैरेक्टर है व्हेन इट कम्स टू दैट. ओके, एंड शेली इज आस्किंग व्हाट यू वांट टू बी इन योर लाइफ अदर देन एक्टर, लाइक इफ नॉट एन एक्टर व्हाट यू वुड हैव बीन? मैं पहले ही बता चुका हूं मैं कुछ और कर नहीं सकता हूं एक्टिंग के अलावा. अगर मैं कुछ नहीं करता तो भी एक्टर ही होता, और अगर मैं कुछ कर रहा हूं या अगर कुछ करने वाला तो भी मैं एक्टर ही रहूं. ओके, फ्यू फैंस हैव बीन आस्किंग दैट व्हाई डिड यू कट योर हेयर? Why did I cut my hair? Oh, okay. So हमारी जो producer है गुल मैम को 50 episodes जो है बाकी है उसके लिए थोड़ा interesting, थोड़ा अलग look चाहिए था. So that's why she came up with this idea कि हम क्यों ना short hair try करें मुझ पर. So that's how it all went. और फिर like you know ये लुक भी लोग काफी पसंद कर रहे हैं, which I was kind of you know in double thoughts when we did this look. But thanks to all the fans जिन्होंने मुझे इसी इतना ही प्यार, in fact ज़्यादा प्यार दे रहे हैं छोटे बाल में. So yes, I'm kind of grateful. Nice. Okay, few fans have been asking that what's the best compliment that you have received till now. What's the best compliment? I've been receiving a lot of compliments these days. That you know you're a great actor, you're a very good looking guy, you're a great. But मुझे जो सबसे अच्छी compliment लगती है वो अगर कोई मेरे काम के बारे में तारीफ करे कि आपने वो सीन या फिर वो पर्टिकुलर शॉट में एक एक्सप्रेशन था वो बहुत अच्छा था, तो मुझे बड़ी पसंद आती है. तो एक फैन ने मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज भेजा था कि व्हेन जब स्पेशली मॉम और मतलब वेदश्री और अंश के जब भी सीन्स आते हैं सो दैट इमोशन विच कम्स आउट वो बहुत ही प्यारा है, वो बहुत ही रियल है. सो एक फैन ने मैसेज किया था कि आपका माँ और बेटे का जो सीन आता है उसमें जब आप अपनी माँ के लिए जो भी इमोट करते हो वो मुझे बहुत कनेक्ट करता है विथ माय मदर बिकॉज आई डोंट हैव मदर, आई लॉस्ट माय मदर व्हेन आई वाज रियली यंग. तो यू नो दैट पर्टिकुलर कमेंट इट टच माय हार्ट एंड आई फील कि यस दिस आर द रियल इमोशंस विच वी ट्राई टू यू नो सेंड इट टू आवर फैंस, विच वी ट्राई टू कनेक्ट विथ आवर ऑडियंस. And that's where we are a bit successful, and that's where hum connect kar rahe hai audience se. So I feel that was one of the best comments I've got till now. Nice. Okay, Jayesh Rajput is saying. Jayesh Rajput is my father. Hi, Baba. Yeah. So he's saying, "Hi, beta, keep it up. Say, Sai blesses you." Thank you so much, Baba. So Nandini wants to know, share one secret about Harsh that we fans don't know. So you have to tell them a secret. Secret about me? I'm an open book, yeah. Like, you know, yeah, I don't keep secrets. I have nothing that great or nothing. इतनी कुछ amazing चीज हुई नहीं है मेरे साथ life में कि मैं उसे secret रखूँ. So as such there is no secret. Whatever you see, like you know, you have been following me on my Instagram, you have been following me on my social media. Yeah. But yes, one thing which I'm not that a party person. I would share that secret with you. I'm not that a party person, so I am more into like you know, घर पे लोग आए, घर पे लोग chill करे. So yeah, that is a little secret which I have, I guess. Okay, Priyanka Roy is saying that we want more chemistry between Priyansh. More chemistry in yes. Which terms you want more chemistry with Priyansh? Now you have to tell me Anil. See, Priyansh, if you see, since day one only, you know, there is a lot of friction. बहुत ज़्यादा टकराव है अंश और प्रिया के बीच में.
तो स्लोली स्लोली कहीं ना कहीं ये प्यार दोनों में है, दोनों एक दूसरे से प्यार करते भी हैं, पर एट द सेम टाइम दोनों ऐसी सिचुएशंस में फंसे हुए हैं जहाँ पे वो प्यार का इजहार नहीं कर सकते। मतलब काफी बार आप ऐसे रियल सिचुएशंस में भी, रियल लाइफ में भी होता है जब आप किसी इंसान को बहुत ज्यादा प्यार करते हो पर आप उन्हें बता नहीं पाते कि आप उनसे कितना प्यार करते हैं। तो ऐसी कुछ सिचुएशन फिलहाल पिया और अच्छे बीच में है जहाँ पे वो एक दूसरे से काफी प्यार करते हैं, काफी हद तक प्यार करते हैं, पर वो इजहार नहीं कर पा रहे क्योंकि ऐसी सिचुएशन, ऐसा माहौल आजू बाजू क्रिएट हुआ उस वजह से। बट होपफुली यू नो जैसे ही स्टोरी प्रोग्रेस करेगी, आगे बढ़ेगी, तो आप वो फ्रिक्शन सिर्फ और सिर्फ प्यार में बदलते देखेंगे। Nice. Okay, we have one more family members of yours, I guess. So it's Hina Dutt Raj. Oh, that's my mom. Hi, yes. Hi, mom. So she's saying that I'm proud of you. I. So sweet. I always try to make you proud, mom, dad, mommy, papa. So hopefully, agar mana aaj rite ho tamne proud kari shaku. Nice. Try my best. Oh, so sweet. I love this part of the live chat. So the other question is from Faria. She's asking how much struggle you had to face in the acting field. If you have read my interviews recently with IWM, एक मैंने बात कही थी कि जब ये नजर जो है, नजर का जो प्यार मुझे मिल रहा है आप लोगों से, इट्स नॉट बिकॉज कि मैंने नज़र के लिए ऑडिशन दिया था, इट्स नॉट बिकॉज कि मैंने नज़र के लिए स्पेशली तैयारी की थी, बट मैं पिछले 12 साल से इस इंडस्ट्री में हूँ। इट्स बीन अ लॉन्ग जर्नी, 12-13 साल। आई स्टार्टेड विद गायत्री महिमा करके एक शो आता था जो दूरदर्शन पे आता था, वहाँ से मैंने शुरू किया। फिर मैंने काफ़ी सारे शोज किए, पृथ्वीराज चौहान स्टार प्लस पे, धर्मवीर which used to air on NDTV, Imagine, Hitler TV, सपने सुहाने लड़कपन के, Crazy Stupidish, साथिया, सिंदबाद। So I feel ये सारी जो चीज़ें थी, जो छोटी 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 चीज़ें थी, वो जाके कहीं ना कहीं एक बड़ी चीज़ में तब्दील हुई। एक बड़ा छोटी छोटी मेहनत ने एक बड़ी एक बड़े what we say एक बड़ी गिफ्ट एज नज़र क्रिएट किया। और स्ट्रगल तो हमेशा चालू ही है, आई फील स्ट्रगल कभी भी खत्म नहीं होती है। स्ट्रगल सिर्फ लेवल ऑफ स्ट्रगल जो है वो बदलता है। इफ पहले शायद मेरी स्ट्रगल ये थी कि मुझे काम मिलना चाहिए, अब जाके मुझे लगता है कि मेरी स्ट्रगल ये रहेगी कि कितना अच्छा काम मैं अपने लिए गैदर कर सकूं और कितनी अच्छी परफॉर्मेंसेज मैं आप लोगों को डिलीवर कर सकूं। So I feel struggle never ends. It's just the level of struggle which changes. Nice. Okay, Hari is asking how was your college life? College life was rocking. मैं वैसे मिडिल कॉलेज से पढ़ा हूँ मुंबई में, विलेपार्ले में, जॉर्ज जू में। So college life बहुत interesting रही थी। College life में सच बताऊँ तो मैं गुजरात से आया था। नवसारी में मैंने स्कूलिंग की है 10th तक। सो जब मैं गुजरात से मुंबई आया, सो सबसे पहली मुझ में जो प्रॉब्लम थी, दैट वाज आई वाज नॉट एट ऑल कॉन्फिडेंट। दूसरी बात ये थी कि मुझे इंग्लिश आती नहीं थी। ऐसा नहीं है कि इंग्लिश नहीं आती थी, बट आई डिडंट हैव दैट कॉन्फिडेंस टू मेक अ कन्वर्सेशन विद एनीवन। मैं लोगों से बात नहीं कर पाता था इंग्लिश में। तो वो बहुत ही इंटरेस्टिंग इनफैक्ट मोड है मेरी लाइफ का, जहाँ पे यू नो जब भी मैं बात करता था किसी से या फिर कोई इंग्लिश में बात कर दे तो मैं यस या नो करके वहां से भाग जाता। सो इट हैज बीन वेरी इंटरेस्टिंग पार्ट, क्योंकि क्या है कि जैसे एक किस्सा मैं शेयर करना चाहूंगा। तो मेरा जो फर्स्ट क्रश था कॉलेज में, I wouldn't say names because you know with all due respect to the girl, हम तो सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश में बात करती थी और मुझे इंग्लिश आती नहीं थी। मतलब इंग्लिश आती तो थी पर मैं बात नहीं कर पाता था। सो हुआ ये कि यू नो वो नया नया क्रश होता है, कॉलेज लाइफ होती है, आप यू नो वो दैट बटरफ्लाईज व्हिच इज इनसाइड योर स्टमक। तो एक दिन हुआ ये कि वो लड़की सामने से, मतलब मैं उसको देखता था और देख के ऐसे भाग जाता था कि वो पास आएगी कुछ बात कर दी तो फिर मैं क्या रिप्लाई करूं। सो शी वाज नोटिसिंग दैट, वो नोटिस कर रही थी। एंड देन सडनली वन डे इन अ कैंटीन शी कम्स राइट इन फ्रंट ऑफ मी एंड शी आस्क्स मी कि
why, what happened, why are you looking at me? I know the answer. मुझे आंसर पता है. You know, मैं आप पे मतलब I've been crushing on you and you know I really like you and all. पर वो हिम्मत, वो डर की क्या बोलूँगा इसे, वैसे तो इंग्लिश में बात करनी पड़ेगी. So like and I cried. But yeah, like you know, I met her a couple of years back, and it was great fun. And I spoke to her in English at that time, so I'm kind of proud about this. Okay, Prabha is asking, what's your favorite destination for relaxing? Favorite destination for relaxing, first would be my house any day. Secondly, I'm more of a sea person. I'm not that a hill person or a mountain person. So any good beach, any silent beach would be a nice place to chill. Nice. Okay. Dhruv is asking, who motivates you in life? Who motivates me in my life? Okay, so you know, I've seen this a lot of times when people are actually competing with other people. मेरा मानना ऐसा है कि मेरी कंपटीशन किसी के साथ नहीं है. मेरी कंपटीशन सिर्फ एक उस बंदे के साथ है जिसका नाम है हर्ष राजपूत. बिकॉज अगर इफ आई एम नॉट यू नो आउटडूइंग माई सेल्फ, अगर मैं अपने ही स्टेज को क्लियर नहीं कर रहा हूँ, तो फिर मुझे दूसरों के साथ कम्पीट करने के लिए कोई मतलब ही नहीं बनता. सो माई मोटिवेशन, एनीवन हु मोटिवेट्स मी इज फर्स्ट मी माई सेल्फ, that I am always up, you know, to push myself to work harder, to bring that freshness again and again in me. Apart from that, someone who I really look forward to is Shah Rukh Khan. Why? Because he is someone who doesn't belong to this industry, मतलब who was not from the industry background. बट उन्होंने जो अपनी जगह बनाई, उन्होंने जो चीजें की अपने लिए, जो उन्होंने अपनी पोजीशन बनाई इस इंडस्ट्री में, इट मोटिवेट्स मी अ लॉट. मुझे कहीं ना कहीं उनके जैसा बनना. नाइस, वेरी नाइस. ओके, हर्ष के दीवाने अ फैन पेज इज आस्किंग दैट कैन यू प्लीज शेयर योर चाइल्डहुड पिक्स. चाइल्डहुड पिक्स, ओह श्योर, आई वुड डू दैट. आई विल डेफिनेटली डू दैट. आई थिंक आई शुड पोस्ट समथिंग ऑन थर्सडे इज टुमारो. Yes. Yeah, so I should post something tomorrow as Throwback Thursday. Yes. So I'll definitely post my childhood pic tomorrow. How are you as a child? Like naughty, notorious? No. मैं बहुत ही सीधा साधा, बहुत ही अच्छा. अब मेरी माँ लाइव. हाँ, पूछ लीजिए. आप मेरी माँ से पूछ सकते हैं कि हिनादत्त राजपूत इस दिहाड़ी कि मैं कैसा बच्चा था. But मैं बहुत ही sweet, गोलू पोलू सा, शांत. You were fat. I was very fat. Oh. I was very fat because I remember my mother used to tell me कि you know छोटे बच्चों को ऐसे fat के ये होते हैं ऐसे. Yeah, yeah. हाँ, baby fat which you have. तो मेरी mom बताती थी कि तुझे ना ऐसे मतलब यहाँ पे और यहाँ के बीच में powder डालने के लिए ऐसे खुलना पड़ता था, फिर यहाँ पे ऐसे powder भरना पड़ता था, so that you don't get rashes. हाँ. तो मैं बड़ा ही बोलू बोलू सा, स्वीट सा बच्चा था, पर मैं बहुत शांत था. मैं कभी भी मस्ती नहीं करता था. और जितना मैंने सुना है मॉम डैड से कि मैं किसी के पास भी चला जाता था, मुझे वो लोग छोड़ देते थे, तो मैं अकेले ही खेलता भी रहता था. सो या मैं अच्छा बच्चा. नाइस. ओके, अंकिता इज आस्किंग दैट हैव यू बी एक्सपीरियंस्ड एनी नेगेटिव फोर्स अराउंड यू एनी टाइम. या so every con is suicide, as I say. मैं हॉस्टल में रहता था जब, तब मेरे साथ एक किस्सा हुआ था. मैं रात को सो रहा था, अराउंड 2:30-3 बजे की बात है, और आई सडनली फेल दैट यू नो someone is sitting on my chest, like I'm sleeping and someone is sitting on my chest, and I could feel that weight on my body. मेरी आँख खुली हुई है. I could see that you know मेरी, और मुझे ऐसे ना ऐसे मैं ऐसे उड़ के सोता हूँ पूरा ऐसे ऊपर, तो I could feel कि मैं जाग रहा हूँ, and I'm trying to move my finger कि भाई हिले तो मैं ऐसे उठाऊ, and I could like you know face whatever it is, but I couldn't move my finger.
आई कुड जस्ट मूव माय आईबॉल लाइक ओके सच बताओ तो बहुत डर लगा था, बहुत ज्यादा मतलब डर लगा था. पर एट द सेम टाइम नो मेरी माँ ने हमेशा मॉम डैड ने कहा है कि कभी भी कोई भी ऐसे सिचुएशन में फंसो इसका एक ही उपाय है, वो है हनुमान चालीसा. तो आपको हनुमान चालीसा पढ़नी है और मैंने हनुमान चालीसा पढ़ी एंड स्लोली आई कुड फील दैट पर्टिकुलर एनर्जी और व्हाटएवर इट वाज जस्ट गोइंग अवे. Good. Thankfully चली yeah. और आप तो आए या फिर कुछ ऐसा कुछ hopefully ऐसा कभी ना हो but आए तो भी उनको एक डावंश का सामना करना. Okay, Ashi is asking how much did you and Mona Lisa enjoy the fight sequence? Ah, that was lovely. In fact, Mona ma'am बहुत ही amazing है when it comes to stunts. तो हम लोग हमेशा एक दूसरे से यू नो स्टंट करने से पहले हमेशा एक दूसरे की राय लेते हैं क्योंकि फ्रेंकली स्पीकिंग मैं टेक्निकली स्टंट्स के मामले में थोड़ा साउंड हूँ. सो वो भी मुझे आके पूछती है कभी कभी, मैं भी उनको सामने से बता देता हूँ कि अगर इस पर्टिकुलर पोजिशन में अगर हार्नेस के साथ आप ये पोस्चर रखेगी या फिर ये ब्रेथ का कंट्रोल करेगी तो फिर यू नो इट वुड बी बेटर फॉर बोथ ऑफ अस. क्योंकि क्या है कि अगर एक एक बंदा एक्शन कर रहा है तो ठीक है बट दो बंदे एक साथ एक्शन कर रहे हैं सो बोथ ऑफ अस हैज टू मैच ईच अदर्स एनर्जी ईच अदर्स बॉडी लैंग्वेज एंड आफ्टर ऑल इट्स मदर एंड सन. मैं उनका बेटा हूं तो कहीं ना कहीं आई ऑल्सो मेक श्योर कि कुछ ऐसी इम्प्रिंट्स कुछ ऐसी बॉडी लैंग्वेज जो है वो जिसमें झलके कि मैं इन्हीं का बेटा हूँ जेनेटिकली. सो वी हैव वर्क्ड अ लॉट ऑन अवर स्टंट्स जैसे जब वो वॉल पे चढ़ते हैं और जब वो क्लाइंब करते हैं वॉल को तो तभी भी जब पहली बार मेरे साथ ये हुआ था तब मैंने हमारे जो डायरेक्टर है आतिफ खान साहब से मैंने पूछा था कि एग्जैक्टली क्या हम एग्जैक्टली सेम करें जो डायर ने किया था तो ही टोल्ड मी कि यस बिकॉज यू आर हर सन तो अगर आप उसको करेक्टली नॉट एग्जैक्टली रेप्लिकेटिंग इट बट अगर वो बॉडी लैंग्वेज आप लेकर आ गए तो इट विल बी इजी फॉर ऑडियंस टू कनेक्ट विथ यू एंड डायर टूगेदर. सो हम लोग काफी वर्क करते हैं व्हेन इट कम्स टू स्टंट्स एंड टच वुड मोनालिसा मैम इज ग्रेट एट डूइंग स्टंट्स. वो बहुत अच्छे स्टंट्स करती है, वो बहुत अच्छे इज ऑलवेज वेरी स्पोर्टिंग इज ऑल ही नेवर शी नेवर सेज नो. वो कभी मना ही नहीं करती कोई चीज के लिए तो दैट इज द बेस्ट पार्ट अबाउट हर. Nice. Okay, there's a long message for you. So first it is Kabe Cho. Keep rocking with your mind-blowing acting, affectionate personality, sweet and cute and hot looks. Hope we get to see you more role of yours. All love and blessing for your future from Ankleshwar people. So thank this you is from so of your hometown. Thank you so much. All my Ankleshwarites, I love you guys. Okay, what skills are needed to be an actor? A fan is asking, Upasana. Hi Upasana, see first of all being an actor is a tough job. Always remember that. मतलब कोई भी काम आसान नहीं होता, कहीं पे भी आप कोई भी चीज कर रहे हो I feel अगर आप दिल से करते हो उसे तो if you put your heart out there, if you put everything that every energy which is possible from your side in it, then the works get easier. So being an actor, I feel आपको अपने आप पर बहुत ज़्यादा काम करना होगा. Being an actor, आपको अपने अपनी body language, अपने expressions, अपने dialogue delivery, आपको बहुत सारी चीज़ें हैं to be an actor. मतलब I feel मेरा ऐसा मानना है कि actor बनना कहीं ना कहीं it's blessing from God. क्योंकि हम लोगों को ही सिर्फ ये मौका मिलता है कि हम एक लाइफ में बहुत सारी लाइफ को पोर्ट्रे कर सके या बहुत सारी रोल्स कैरेक्टर्स को एक ही लाइफ में हम आपके लिए लाके रख सकते हैं. Okay, there's a message. Anjali is asking, who's the most important person in your life?
The most important person, it's not one person actually. I feel it's the family which is the most important thing in my life. It's my mom, it's my dad, it's my brother, my younger brother, my friends. So yeah, it's the family, and the family is something which will, you know, be always by your side. कितना भी खराब वक्त हो, कितना भी अच्छा वक्त हो, वही लोग हैं जो हमेशा आपके बैक पे सपोर्ट की तरह रहेंगे. सो इट्स द फैमिली एंड नॉट अ पर्टिकुलर पर्सन. ओके, व्हाट वाज योर रिएक्शन व्हेन यू गेट व्हेन यू गॉट द बाजार ड्रामा? व्हाट वाज दैट बाजार ड्रामा? व्हाट इज बाजार ड्रामा? ओके, वी डोंट नो अबाउट दैट. एनीथिंग इन योर शो रिलेटेड? Muskan is asking that what has been the most favorite scene of yours from Nazar? Muskan? Hmm. Which Muskan is it? Is it? Because my creative head is also Muskan. No, it's Muskan, a fan. Okay, okay. So, my favorite scene. Okay, so Nazar had a lot of different scenes where I get to play different emotions. My favorite scene, there are actually three favorite scenes of me. Pehla jo hai, which is the bond of me and my mother. Jabhi bhi hum, mera pehla scene, introduction scene where wo law dikhti hai aur mera haath aata hai aur main unko bolta hu ki maa, aag lag jaye to lag jaye, aapko kuch nahi hona chahiye. That is one of my favorite scenes. Second is the one where मैं पिया को पहली बार देखता हूँ, पिया को पहली बार टच करता हूँ और मेरी आँखें ग्लो होती है. It is beautifully shot. I feel it has all the essence of being one of the best scenes on television. And the fight sequence, I feel. So action genre में the fight sequence जहाँ पे मैं पिया को शादी के मंडप से उठा के लाता हूँ, वो वाला scenes, emotion वाले sequence में me and my mother scene, and romantic sequence में yes the first introduction of me and Priya coming together. Nice. Yeah. Okay, there are a lot of fans who've been requesting that the show is going off air. ऐसा बहुत news आ रहा है, so you please clear it out if it is going or what is happening, anything that you can just give a hint to them. No, the show won't be going off air. You will get to see more and more episodes, hopefully. Nice. I didn't say that. Okay, there have been fans are requesting you to ask that what's your favorite hobby? My hobby? I love listening to music. मैं जैसे मेरे एक मेकअप रूम में मेरा जो मेकअप रूम है वहाँ पर भी हमेशा म्यूजिक कुछ ना कुछ चलता रहता है. So music is something which keeps me going, which keeps my mind with positive energy, fills my mind with positive energy. So music हमेशा चलता रहता है. Second is, as I said, मुझे कभी कभी गाना पसंद है तो मैं कभी कभी गाता रहता हूँ. सेट पर भी मैं थोड़ा बहुत गाता रहता हूँ. सो सिंगिंग, म्यूजिक, डांसिंग, डांस भी मैं काफी, पर आजकल मैं थोड़ा मूडी हो गया हूँ डांस को लेकर, वेरी फ्रैंक विद यू गाइस, क्योंकि डांस बहुत कम करने लगा हूँ मैं. और बस आई लाइक वॉचिंग ऑफ सीरीज ऑनली. मैं जब भी फ्री होता हूँ तो फिल्म सीरीज काफी देखता हूँ. सो या दैट इज वन ऑफ माय हॉबी टू. इनफैक्ट इट्स माय वर्क, इट्स मोर ऑफ माय वर्क देन हॉबी. एंड यस, अगर मैं एक्टिंग भी जो कर रहा हूँ तो वो पहले हॉबी थी, बट इट्स नाउ माय वर्क एक्चुअली. सो या Nice. On this note, we'll finally end this session. So, any final message that you want to give to all your fans of being here to chat with you? First of all, I would like to thank my family, which I know is always hooked to the phones whenever I'm online. And all the Nazar people, I'm sure they're also, if not shooting, they are here. So, lots of love to my family, mom, dad, Hina, Dattarajpur.